गुड मॉर्निंग, सुप्रभात। गिलास भर के चाय। कभी कभी नहीं लाऊं बाबा से हम बाबा है ना। प्रोफेसर साहब हमारे आज नजारा ले रहे हैं भंडारी जी। या चाय पिया दो। तो आजकल सुपर व्यू दिखाई दे रहा है गांव का। हाँ बस गाल सौन भादो का बस गयारी मैना आतरा गादी ना बगदी।